गीजर में आपको एक तो हैवेल्स मिल जाएगा, इसके अलावा मर्फी रिचर्ड्स मिल जाएगा, वी गार्ड होगा, एओ स्मिथ का होगा और बजाज का होगा, ओरिएंट के अंदर मिल जाएगा आपको। इसमें 2-3 तरीके के वेरिएंट आते हैं, जिसमें कि आपका एक आता है 10 लीटर, 15 लीटर, फिर 25 लीटर। 10 लीटर में तो ये वाला मॉडल आएगा इनका हैवेल्स के अंदर, ये वाला 15 लीटर है, ये वाला 25 लीटर है। ये 10 लीटर हो गया, ये 15 लीटर हो गया, ये 25 लीटर हो गया। इसके बाद फिर आपका ये वी गार्ड में है, ये वी गार्ड का 15 लीटर है और ये वाला आपका 25 लीटर है। इसमें फिर हैवेल्स में एक मॉडल ये भी है इनका, ये इनका मतलब टॉप मॉडल है। इसमें फिर एक मॉडल आएगा इनका ये वाला, ये डिजिटल के अंदर आता है, ये विद रिमोट होगा। मतलब इसके अंदर आपका डिस्प्ले जो आएगा वो यहाँ पर शो करेगा। ठीक है, कितने लीटर है ये 25 लीटर। 25 लीटर। इसके अलावा फिर इसमें आपको जो है जो बजाज का है, बजाज के अंदर ये वाला मॉडल आएगा, ये 15 लीटर है और ये 25 लीटर है। इसके बाद आपका ये आएगा, ये ओरिएंट का है, ये भी 25 लीटर का है। इसमें 25 के अलावा 15 लीटर भी आता है। ठीक है। इसके अलावा अगर मैं अच्छे गीजर की बात करूं तो नो डाउट की सबसे टॉप क्लास गीजर एओ स्मिथ का है। एओ स्मिथ। इसके अंदर जो बेनिफिट है इसको लेने का, जो बाकी कंपनियों में क्या होता है कि सिर्फ ग्लास लाइन के टैंक बनाते हैं, इसके अंदर पूरा का पूरा टैंक ग्लास टैंक होता है, जो कि जैसे यहाँ पे पानी के अंदर हार्डनेस है, उस हार्डनेस को लेके इसके टैंक पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और वारंटी इसकी जो है 7 इयर्स टैंक की वारंटी मिलती है। इसके साथ साथ एलिमेंट जो है इसका वो भी पूरा का पूरा ग्लास कोटेड है, जिससे कि एलिमेंट पे भी ये लोग 4 ईयर वारंटी दे रहे हैं, जो कि आपका एलिमेंट भी खराब नहीं होगा। 2 ईयर कंप्लीट वारंटी है जो हर गीजर के अंदर आती है। 7 ईयर एक्सटेंडेड है या फिर 7 ईयर्स तो टैंक है। अच्छा। और 4 ईयर इसका एलिमेंट वारंटी है। ओके। और आपका 7 ईयर्स टैंक वारंटी है। ये 15 लीटर है, ये 25 और सबसे बेस्ट है पूरे वर्ल्ड वाइज सबसे टॉप क्लास गीजर है। इसके बाद ये वाला अगर मैं बात करूं, इनका 15 लीटर का ये भी टॉप मॉडल है और अभी इनका न्यू लॉन्चिंग मॉडल है, एसडीएस प्लस। दोनों ही मॉडल एसडीएस प्लस सीरीज में आते हैं और ये 25 है, ये 15 लीटर है। और इसका कोई डिफरेंट फीचर है? बाकी तो प्लास्टिक बॉडी के अंदर है, थर्मोस्टेट यहाँ पे दिया हुआ है, टेम्परेचर आप अपने अकॉर्डिंगली जो भी सेट करेंगे उसके अकॉर्डिंगली ये हीटिंग करेगा। इस टेम्परेचर पे जाने के बाद में ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाएगा आपका। मतलब अगर गीजर ऑन भी है तो पावर आपका वहाँ पे वर्किंग नहीं होगी। ठीक ठीक ठीक। तो आपकी नजर में सबसे बेस्ट एओ स्मिथ सबसे टॉप क्लास गीजर यही है। अगर इसके बाद बात करें तो इसके बाद में कोई आते ही नहीं। सबसे वर्ल्ड वाइज सबसे टॉप क्लास गीजर है। ओके।